हेलो गाइस, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक न्यू वीपीएन ट्रिक। सॉरी गाइस, मैं बताने में लेट हो गया क्योंकि नेटवर्क प्रॉब्लम थी। मैंने सोलो वीपीएन से कनेक्ट किया हुआ है साउथ कोरिया से। मुझे वो 4 कस्टम मेडल मिल गए। अब हम इवेंट वाले सेक्शन पर देखते हैं हमको क्या मिलेगा। ये हमारा ये हमको क्रेट में मिलते हैं। ये इसके लिए हमको यूसी करने पड़ेंगे और ये बहुत सौखा है आपको। जब आप मैच लगाते हो तो 30 सेकंड वाली जो लॉबी होती है उसमें आपने बम्ब फेंकने हैं। एंग्री बर्ड वाले 5 आपको ये लॉबी मिल जाएगी और ये 60 डेज के लिए है। और ये एंग्री बर्ड लॉगिन इवेंट ये भी देखते हैं क्या है। मैं बताने में लेट हो गया था क्योंकि नेटवर्क प्रॉब्लम थी थोड़ी सी। और ये ऑर्नामेंट है जो बैक के पीछे लगता है। और हमारे पास एक 4 कस्टमर है। हम क्रेट ओपन कर देखते हैं क्या मिलेगा हमको। हम क्लासिक क्रेट ओपन करेंगे, देखते हैं क्या मिलेगा। टैप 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 टैप। खोल दिया। क्या निकला। ओ भाई साहब, ऑर्नामेंट निकल गया मुझे। ये है क्या? रेंडर ऑर्नामेंट। ये शायद लेजेंडरी है। हम इसको देखते हैं, हम इसको पहन कर देखते हैं ये क्या चीज है। बैक पर लग गया, बैक पर लगेगा शायद ये। हम बैक पर क्लिक, ऑर्नामेंट ये रहा। वो एंग्री बर्ड वाला है, ये दूसरा है। ये रहा ऑर्नामेंट। और गाइस जो एडवेंचर वाला इवेंट है वो भी देखते हैं हमको। उसमें देखते हैं कितने पॉइंट मिलेंगे। एडवेंचर वाला इवेंट, ये रहा एडवेंचर वाला इवेंट। इस पर क्लिक करेंगे और आज का लॉगिन वाला पबजी वाला वो है। इसको हम मिल गया हमको एक बॉल। हम इसको थ्रो कर देते हैं, किस पर लगेगा। ये वही है जो पहले आया था ना, गैस कैन वाला। मोटरसाइकिल मिलती थी वो, यहाँ से पैराशूट मिलता है और 100 पॉइंट्स पर। ये देखिए हमको 10 पॉइंट्स पर 7 डेज, 30 पॉइंट पर एक क्लासिक क्रेट, 50 पर एक डॉन कस्टम मेडल और 100 पर हमको रेड पैराशूट मिलेगा, वो भी परमानेंट। चलो गाइस, इतनी सी हमारी वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट। चलो गाइस, बाय।